बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। डेली पाक वेदर में हम आपको वेलकम कहते हैं। नाजरीन, ताज़ा मौसम की वीडियो आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आगे बढ़ने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि काइंडली हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि ताज़ा मौसम की वीडियो की नोटिफिकेशन रोज़ाना सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलते हैं आज की वेदर रिपोर्ट की जानिब। महकमा मौसमियात ने आज रात से मुल्क में मगरबी हवाओं के एक नए सिलसिले की पेशगोई कर दी है। मगरबी हवाओं और प्री मानसून के सिलसिले की वजह से मुल्क में मुख्तलिफ मुकामात पर शदीद आंधी और गरज चमक के साथ आइंदा 7 दिनों के दौरान बारिशों की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 7 दिनों के दौरान कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की बेशतर वादियाँ जिनमें स्कर्दू, भूंजी, चिल्लास, अस्तोर, बगरोट, हुंजा, गिलगित, रावलाकोट, घड़ी दुबट्टा, कोटली, मुजफ्फराबाद, श्रीनगर, पुलवामा, लद्दाख, शोपियां और जम्मू के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बारिशों की पेशगोई की है। रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 7 दिनों के दौरान शुमाल मशरकी बलोचिस्तान जिनमें लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, नारोवाल, सियालकोट, डस्का, कामों की मुरीद के और शेखुपुरा के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में भी बारिशों की तवक्को है। पंजाब के दीगर बालाई हिस्सों जिनमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, जेहलम, हाफजाबाद, अटक, खुशाब, सरगोदा, जोहराबाद, फैसलाबाद और सहमुलिका इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ हल्की से दरमियानी बारिश और बाज़ मुकामात पर तेज़ बारिश की तवक्को है। रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 7 दिनों के दौरान वस्ती पंजाब जिनमें झंग, टोबा टेक सिंह, साहिवाल, उकाड़ा, पाकपतन के इलाके शामिल हैं, कुछ हिस्सों में बारिशों की तवक्को है। ताहम जनूबी पंजाब जिनमें बहावलपुर, बहावलनगर, हासिलपुर, चिश्तियाँ, मुल्तान, सादकाबाद, फोर्टाबाद, साजनपुर, डेरा गाजी खान, खानेवाल और रहीम यार खान के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में भी चंद मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 7 दिनों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ हिस्सों जिनमें मालाकंड, हज़ारा, पिशावर, कोहाट, बन्नू, डीआई खान, लकी, मरवत, चारसदा, एबटाबाद, नारान, स्वात, कालाम, चित्राल, मालम जब्बा, द्रुश, पटन, मीरखानी, काकोल, बालाकोट, बुनीर और शांगला के इलाके शामिल हैं। चंद मुकामात पर कहीं कहीं हल्की से दरमियानी बारिश और बाज़ मुकामात पर मौसलाधार बारिश की तवक्को है। रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 7 दिनों के दौरान बलोचिस्तान के बेशतर शहरों जिनमें क्वेटा, योब, चमन, नौशकी, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, बारखान, हरनाई, ज़ियारत, लसबेला, मकरान, सिब्बी, कोलू, उमाड़ा, पसनी, ग्वादर, तुरबत, केज, पंजगोर, लोराली, हब और पशीन के इलाके शामिल हैं। बेशतर हिस्सों में मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है, बारिशों की तवक्को नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 7 दिनों के दौरान कराची समेत सिंध की साहली पट्टी में भी प्री मानसून बारिशों का आगाज़ हो जाएगा। दीगर इलाकों जिनमें हैदराबाद, दादू, नवाबशाह, सखर और मीरपुर के इलाके शामिल हैं, इन इलाकों में भी प्री मानसून बारिशों का आगाज़ हो जाएगा। जबकि इस्लामकोट, नगर पार्कर, थर पार्कर, छाछरो और सिमुलिका इलाकों में मानसून की मौसलाधार बारिशों की तवक्को है। नाज़रीन, ये तो थी कुछ मौसम के हवाले से अपडेट। अगर आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। लाइटनिंग, थंडरस्टॉर्म्स और बारिशों से मुतल्लिक़ मालूमात जानने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और किसी भी शहर का मौसम जानने के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।